जिंदगी कभी आसान नहीं होती, लेकिन हर मुश्किल हमें कुछ सिखा कर जाती है। कभी लोग साथ छोड़ देंगे, कभी हालात भी हमारे खिलाफ होंगे, फिर भी हिम्मत मत हारना, क्योंकि अंधेरी रात के बाद ही नई सुबह आती है। अपने सपनों को जिंदा रखो और हर दिन खुद को बेहतर बनाने की कोशिश करो। जो आज संघर्ष कर रहा है, वही कल अपनी सफलता की कहानी लिखेगा। इसलिए चलते रहो, सीखते रहो और कभी अपने आप पर भरोसा करना मत छोड़ो। वक्त बदलता है, हालात बदलते हैं और जो खुद पर विश्वास रखता है, उसकी किस्मत भी बदल जाती है।